इब्राहीम अलात सलाम को निमरूद ने जब आग में डाला आग गुलजार बन गई और फिर जब अल्लाह इज़्ज़त ने वही के ज़रिए आपको हुक्म फरमाया क्या इब्राहिम अब इस शहर से किसी और शहर चले जाओ ये भी अम्बिया सलाम का तरीक़ा मुबारक है कि जहाँ उनकी जान के दुश्मन बन जाए जहाँ लोग उनको नाहक कत्ल करने के पीछे पड़ जाएँ तो वो वहाँ से हिजरत कर जाते गए जैसे आका करीम अ सलात सलाम मक् से मदीना हिजरत करके गए वैसे ही हज़रत सैदना इब्राहीम व सलाम निमरूद के उस शहर से जहाँ पर वो मुकीम था जहाँ पर उसकी बादशाहत थी वैसे तो पूरी दुनिया में बादशाह था वो और िम था तो आपने अल्लाह इज़्ज़त के हुक्म पर उस शहर से हिजरत करके मिस्र के शहर में पनाह गुजी हुए वहाँ पर आपका निकाह आपकी चचा बहन से हुआ हजरत सारा ताला तब आपसे निकाह हुआ उसके बाद आप किसी और शहर में गए वहाँ पर मुख्तसर मैं सिर्फ आपको याद करवा कर जो मेन चीज़ बतानी है जो आपकी असलाह करनी है मैं वो करने लगा हूँ क्योंकि ये सारी बातें जो हैं ये हमें याद भी हो गई हैं और हमें पता भी है कि हर साल हम ये सुनते हैं तो आपका निकाह हुआ फिर आप एक शहर में गए वहाँ का बादशाह इतना ज़ालिम था इतना जालिम था और इतना फासिक और फाजिर था कि उसने अपने उस शहर में एक कानून बना रखा था कि जिसकी भी शादी होती थी उसकी बीवी जो है उस बादशाह के पास पेश होती अगर वो उसको पसंद आ जाती तो अपने पास रख लेता वगर ना वापस कर देता इसी तरह उसने अपने शुरते जो थे शहर के दाखिली दरवाज़े पर भी लगा रखे थे कि अगर यहाँ से भी कोई बंदा इस तरह का आए उसके पास उसकी खूबसूरत बीवी हो तो उसको भी मेरे पास लेके आना तो इसी तरह हज़रत सैदन इब्राहीम सलात व सलाम जब उस शहर में दाखिल होने लगे तो आपके साथ ही हज़रत सारा रदिल्ल तज़रत सारा रदिल्ल आप अपनी ख़ूबसूरती में बेनज़ीर थी बहुत हसीन व जमील थी आप तो जब उस बादशाह के शुरतों ने देखा कि एक मुसाफिर आया और साथ उसकी बीवी जो है वो बड़ी खूबसूरत है तो बादशाह तक ये पैगाम पहुँचा तो बादशाह ने हज़रत सदन इब्राहीम सलाम को अपने दरबार में बुलवाया और देखा कि आपके साथ जो आपकी बीवी है वो बड़ी ख़ूबसूरत है तो फिर वहाँ का ये कानून था कि जो शादीशुदा औरत होती थी उसको वो अपने पास रखता था तो जब पूछा कि ये कौन है तो हज़रत सैदन इब्राहीम व सलाम ने उस बादशाह के सामने बोला कि ये मेरी बहन है क्योंकि आपके चचा की बेटी थी चचा ज़ाद बहन थी तो आपने कहा कि ये मेरी बहन है लेकिन उसका जो है ना दिल ख़राब हो गया या नीयत ख़राब हो गई उसने बोला कि इसको हमारे हवाले करो बादशाह था उसकी हकूमत थी सब कुछ उसी का था उसने ज़बरदस्ती हज़रत सारा रद्ल तन आप को अपने पास रख लिया और हज़रत सैदा इब्राहीम सलात सलाम को एक जेल में बंद कर दिया इधर हज़रत सैदा इब्राहीम सलात सलाम बेचैनी की हालत में कभी इधर से कभी उधर दौड़ रहे हैं और यही सोची जा रही है कि उनके साथ पता नहीं क्या हुआ होगा क्या कर रहे होंगे तो उधर वो जो बादशाह था उसने ग़लत नज़र के साथ ग़लत नीयत के साथ हज़रत सारा रद्ह तनगा आपकी तरफ जब हाथ बढ़ाया तो आपने बजाय इसके कि उससे माफ़िया मांगती बजाय इसके कि उससे मोहलत मांगती गिड़ गिड़ाती रोती आपने बोला कि क्या मुझे इजाज़त है कि मैं वुज़ू करके दो रकत नमाज अदा कर लो तो उस बादशाह ने बोला ठीक है तो जब उस आपने नमाज के लिए वज़ू किया और सार सजदे में रखा तो ये कुरान मजीद भी है कि या अय्यू अल्लाजीना वस्साला। कि जब तुम्हें कोई मुश्किल पेश आ जाए तो नमाज और सब्र के साथ मदद तलब करो अपने रब से इन ला सा अल्लाह ताला सब्र करने वालों के हमेशा साथ है हमारे ऊपर मुश्किल आए तो हम बजाय इसके कि इस दर पे आए रब ताला से रुजू करें और अपनी मुश्किल यहाँ बयान करें हम इधर उधर भागते गए और जब हमारे ऊपर कोई बहुत बड़ी मुसीबत आ जाए तो हमारे जहन से ये बात तो बिल्कुल निकल ही जाती है कि रब तला के दर पर जाएंगे तो सब कुछ आसान हो जाएगा ये सब कुछ निकल जाता है लेकिन वो नेक खातून, वो नेक पारसा खातून आप साबित क़दम रही और आपने सर सजदे में रख दिया और दुआ की कि बारी तला इस फ़ितने से मुझे महफूज फरमा ले तो जब वो बादशाह जो था आपकी तरफ उसने जब हाथ बढ़ाने की कोशिश की तो उसको मिर्गी का दौरा पड़ गया जिसम ठहर गया और वो ठिठर कर बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गया जब होश आई फिर दुआ करवाने लगा कि अल्लाह की नेक बंदी दुआ करो मैं ठीक हो जाऊँ मैं तुझे हाथ नहीं लगाऊँगा तो आपने दुआ की वो फ़ौर ठीक हो गया दिल में फिर ख्याल आ गया नियत फिर ख़राब हो गई फिर हाथ बढ़ाने लगा तो फिर वैसे हो गया फिर दुआ के लिए बोला कि अल्लाह की नेक बंदी मेरे लिए दुआ करो तो फिर आपने ये दुआ की कि बार तला अगर ये अपनी बात में सच्चा है कि यह मुझे हाथ नहीं लगाएगा तो इसको ठीक फरमा दे मगर इसको इधर ही नेस्त तो नाबूद फरमा दे तो अपनी बात में सच्चा था ठीक हो गया और उसने अपने वज़ीरों को बुलवा कर बोला कि यह कोई आम औरत नहीं है ये बहुत बड़ी जादूगरनी है लिहाजा ऐसा करो इसको और इसके साथ जो मर्द आया था वो और एक और औरत जो जेल में बंद है वो भी इसी की तरह जादूगरनी है उसको भी इसके साथ लगा के इन तीनों बंदों को इस शहर से बाहर निकाल दो तो आप उस, उस बादशाह के हुक्म के मुताबिक हज़रत इब्राहीम व सलाम और आपकी बीवी और साथ एक और औरत जिसका नाम हज़रत हाजरा रजिला आप भी साथ और हज़रत लूत सलात ये चार बंदे जिनको शहर से बाहर निकाल दिया गया आप वहाँ से गए और फलस्तीन इराक़ वहाँ पर जाकर आप मुक़ीम हुए